हेलो एवरीवन एंड वेलकम बैक टू एनीबडी कैन लर्न जीके। तो आज इस वीडियो में हम देखेंगे भाई साइंस का पार्ट 4। इससे पहले 3 पार्ट अपलोड हो चुके हैं। या तो आप लोग मेरी प्लेलिस्ट में जा सकते हैं और साथ ही में यहाँ पे आई बटन आएगा तो उसमें मैंने लिंक डाल रखे हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आपके लिए भाई कि वीकली जो है अब 2 वीडियो अपलोड हुआ करेंगी और टाइम जो है ये डेफिनेटली सही रहने वाला है। यानी कि ट्यूसडे को 10 बजे और फ्राइडे 7 PM। वीक में 2 दिन वीडियो जो है आएंगी ही आएंगी। और इनकेस अगर कोई अच्छा टॉपिक लगता है, इंपॉर्टेंट लगता है, तो मैं बीच में भी वीक के 3rd वीडियो डाल सकता हूँ। डिपेंड ऑन माई शेड्यूल के मेरे को अगर टाइम अच्छा लगता है तो वो भी मैं डाल दूंगा, तो ध्यान रखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा सेशन। तो सबसे पहला क्वेश्चन आज के सेशन का, परसेंटेज अमाउंट बाय वॉल्यूम ऑफ विच वन ऑफ द फॉलोइंग गैस इज लोएस्ट इन एटमोसफेयर। तो एटमॉस्फेयर के अंदर अगर हम बात करें बाय वॉल्यूम, कौन सी गैस जो है वो सबसे कम मात्रा में है, लोएस्ट है। तो अब हमें ये तो पता है कि भाई एटमॉस्फेयर में कौन कौन सी गैसेज हैं और ये भी पता है कि इनकी परसेंटेज कितनी कितनी है। अगर नहीं पता है तो अब आपको पता लग ही जाएगा ये इस फोटो को देखकर कि हमारे एटमॉस्फेयर के अंदर नाइट्रोजन जो है वो सबसे ज़्यादा है, यानी कि 78% है। उसके बाद आती है ऑक्सीजन। फिर अगर मैं बात करूँ आर्गन की, कार्बन डाइऑक्साइड और अदर गैसेज। क्योंकि अदर गैसेज जो है एक मिश्रण है तो इसके ऊपर हम फोकस नहीं करेंगे। जो मेन इंपॉर्टेंट गैसेज हैं वो यही हैं, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, आर्गन और कार्बन डाइऑक्साइड। तो इन 4 चीज़ों से हमको क्या पता लग रहा है, हमें इस क्वेश्चन का आंसर पता लग गया भाई कि लोएस्ट पूछा था। लोएस्ट हम देख पा रहे हैं कि ये है कार्बन डाइऑक्साइड 0.03%। तो आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी। अगर मैं बात करूँ आर्गन के एग्जैक्ट डाटा की तो ये होगा 0.93%। चलिए आगे बढ़ते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है भाई, कई बार क्या पूछ लेते हैं, मैंने क्वेश्चन में लोएस्ट पूछा है, हो सकता है कि हाईएस्ट पूछ लें एग्जाम में, तो हाईएस्ट उस टाइम पे क्या हो जाएगा, नाइट्रोजन हो जाएगा भाई। काफ़ी ईजी है, ध्यान रखिएगा। आप लोग मुझे इंस्टाग्राम टेलीग्राम पे फॉलो भी कर सकते हैं अगर आप लोग इन दोनों प्लेटफॉर्म पे हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, काफ़ी सारी डिटेल में इस पर शेयर भी करता रहता हूँ। और अगर आप पहली बार आएँ तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबाएँ, क्योंकि बहुत से बच्चों के मेरे पास क्वेश्चन आ रहा है कि सर वीडियो का पता नहीं लग रहा है क्योंकि नोटिफिकेशन नहीं जा पा रहा। तक क्योंकि आप लोग बेल आइकन जो है प्रेस नहीं कर रहे हैं इसलिए आपको नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है। तो बेल जो है आप लोग प्रेस कर लीजिए। और बाकी मैंने हिस्ट्री के अभी जो है लेटेस्ट मॉडर्न हिस्ट्री के 5 पार्ट जो है अपलोड कर दिए हैं, और साइंस का जो है 3 पार्ट इससे पहले भी अपलोड कर चुके हूँ। तो आप लोग वो भी देखिएगा, क्योंकि किसी ना किसी क्वेश्चन में पिछले जो पार्ट हैं उसके बारे में कुछ ना कुछ दिया होता है, तो आपको वो चीज़ें काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाली हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भाई विच गैस इज मिक्सड विद ऑक्सीजन फॉर रेस्पिरेशन बाय डाइवर्स इन डीप सी। आपने देखा होगा गोताखोर जो है भाई डीप सी डाइविंग के लिए जाते हैं तो साथ में अपने साथ एक सिलेंडर लेके जाते हैं। तो उस सिलेंडर में ऑब्वियस सी बात है, हमें सांस लेने के लिए ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है। ऑक्सीजन के साथ में कौन सी एक्स्ट्रा गैस जो है उसमें मिक्स की होती है, तो ये की होती है भाई, पहले तो आपको बता देता हूँ मैं कि इससे पहले कौन सी होती थी और अब कौन सी होती है। तो भाई इसमें जो है गैस यूज होती है हीलियम। ठीक है, हीलियम और ऑक्सीजन का मिक्सचर होता है। इससे पहले अर्लियर जो था नाइट्रोजन गैस यूज़ की जाती थी, लेकिन वो जो है हाई प्रेशर पे जाके टॉक्सिक हो जाती थी, जिसको मतलब कि हम ले जाते तो सांस लेने के लिए थे, लेकिन वो टॉक्सिक हो जाती थी, तो इसलिए उसमें प्रॉब्लम होती थी। तो जैसे ही वो लोग बाहर आते थे तो कई बार उनकी नाक से खून भी निकलता था। तो अब जो है मोस्ट प्रोबेबली इसके अंदर जो है हीलियम ऐड की जाती है। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है विच इज़ नोन एज लाफिंग गैस। ये तो भाई बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, बहुत सारे एग्जाम्स में देखने को मिला होगा आपको, चाहे आप सी ग्रेड, बी ग्रेड, ए ग्रेड, किसी भी एग्जाम की बात कर लीजिए। तो ये होता है भाई निट्रस ऑक्साइड, या फिर हम नाइट्रस ऑक्साइड भी बोल सकते हैं। बेसिकली इसके अंदर यूज़ कहाँ किया जाता है, सर्जरी के टाइम पे, या फिर जो डेंटिस्ट हैं हमारे वो यूज़ करते हैं। किस लिए, एनेस्थेटिक के लिए, यानी कि बेहोश करने के लिए, क्योंकि ये जो है पेन रिड्यूसिंग इफेक्ट भी देता है, यानी कि दर्द का पता नहीं लगता। तो ये है ऑप्शन नंबर ए, निट्रस ऑक्साइड। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है डॉक्टर्स, आर्टिस्ट, स्कल्पचर्स, यानी कि जो मूर्तिकार होते हैं वो यूज़ करते हैं कैल्शियम सल्फेट, जिसको कि हम पॉपुलैरिटी यानी कि जिसको हम जानते हैं एक नाम से, तो उसका नाम है भाई प्लास्टर ऑफ पेरिस। क्योंकि डॉक्टर जो है इसको जब हम जाते हैं, कई बार अपने को फ्रैक्चर हो जाता है तो प्लास्टर लगाते हैं, तो वो भी प्लास्टर ऑफ पेरिस का यूज़ करते हैं। आर्टिस्ट जो है डिफरेंट मोल्डिंग बनाने के अंदर, यानी कि अलग अलग तरह की आकृतियाँ बनाने, जैसे हम घर पे बोलते हैं ना कि पीओपी लगवा रहे हैं, उस तरह की चीज़ें तो आर्टिस्ट को यूज़ करते हैं।
और बाकी मूर्तिकार भी इसको जो है डिफरेंट चीज़ों में यूज़ करते हैं जब भी वो मूर्ति बनाते हैं। अब है क्या चीज़, ये एक तरह का वाइट पाउडर है जो क्या बनाता है, एक पेस्ट बनाता है जब भी उसके अंदर पानी ऐड किया जाता है, और आफ्टर सम टाइम क्या होता है, ये हार्ड हो जाता है और सॉलिड फॉर्म ले लेता है। किस लिए यूज़ होता है, मोल्ड बनाने के लिए, कास्ट बनाने के लिए, और बहुत तरह की मूर्तियाँ बनाने के लिए। केमिकल फार्मूला क्या है भाई, पीओपी का यानी कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का, वो है कैल्शियम सल्फेट, जो कि क्वेश्चन में ही है। अब अगर हम इसका केमिकल फार्मूला देखें तो केमिकल फार्मूला आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, CaSO4, और साथ में इसके जो है वाटर भी ऐड किया गया है। एग्जाम्पल आप लोग देख ही सकते हैं कि डॉक्टर इसको किस तरह से फ्रैक्चर के टाइम यूज़ करता है। आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, प्लास्टर ऑफ पेरिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द गैस यूज टू इन्फ्लेट द टायर ऑफ एन एयरक्राफ्ट इज, यानी कि जो एयरक्राफ्ट के जो टायर होते हैं उनके अंदर कौन सी हवा भरी जाती है भाई, ये आप देख सकते हैं। क्योंकि लैंडिंग के टाइम पर जो इनके अंदर हवा होती है वो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहती है, तो ये गैस भरी जाती है भाई नाइट्रोजन। कारण क्या है इसका, पहली बात तो यह है कि ये जो है कंबशन, यानी कि इसमें आग नहीं लगती, कंबशन को जो है सपोर्ट नहीं करता है, और ये असिस्ट करता है व्हील्स को कि इसके अंदर आग ना लगे। जब एयरक्राफ्ट लैंड होता है, एक तरह से आप देखते होंगे, कई बार देखा होगा आपने कि कई बार जब लैंड होता है तो उसके अंदर आग लग जाती थी पहले, तो उसको प्रिवेंट करने के लिए, क्योंकि ये सपोर्ट नहीं करता है, इसलिए नाइट्रोजन यूज़ होती है। दूसरा कारण ये भी है कि चीपर है प्राइस में, यानी कि सस्ती मिल जाती है, और ये भी है कि हाइट पे, यानी कि जब प्लेन ऊपर होता है तो हाइड्रोजन जो है टायर के अंदर जो है फ्रीज नहीं होती, जो कि एक मोस्ट इंपॉर्टेंट कारण है। तो आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी, नाइट्रोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई हमारा कि जो गुब्बारे होते हैं, बैलून्स होते हैं, उसके अंदर कौन सी गैस भर जाती है भाई। ये भी क्वेश्चन बहुत ही सिंपल और बहुत एग्जाम में देखने को मिलता है, स्टिल लोग गलत कराते हैं भाई। क्यों, क्योंकि इसको हाइड्रोजन मार्क कराते हैं, क्योंकि हाइड्रोजन गैस पहले यूज़ होती थी, अब नहीं होती है। कारण क्या है इसका, पहली बात तो कि इसके अंदर हम लोग हीलियम गैस भरते हैं। क्यों भरते हैं, क्योंकि ये लाइटर इन एयर होता है, यानी कि लाइटर देन एयर, यानी कि हवा से भी हल्का होता है। कोई भी चीज़ हवा से हल्की है तो वो ऑब्वियस सी बात है कि भाई ऊपर की तरफ जाएगी, वो उड़ेगी। जैसे हम देखते हैं कि जिस गुब्बारे में हीलियम बड़ा होता है, अगर हम छोड़ देते हैं उसको तो वो ऊपर जाता है। ये तो नेचुरल सा फंड है कि कोई चीज़ भारी होगी, ऑब्वियस सी बात है, उसको ग्रेविटी खींचेगी ज़मीन की तरफ, भाई जो हवा से हल्की होगी वो ऊपर की तरफ जाएगी। अब क्या है, इसको हाइड्रोजन से ज़्यादा प्रेफरेंस क्यों मिली है, क्योंकि पहली बात तो एक तो क्या है, ये इनर्ट गैस है। इनर्ट गैस का मतलब क्या है कि सबसे ज़्यादा रिएक्टिव नहीं है, दैट मीन्स लेस रिएक्टिव है और स्टेबल है। ये फंडा मैंने आपको समझाया था कि जो चीज़ स्टेबल है वो लेस रिएक्टिव अपने आप ही होगी, अगर कोई चीज़ स्टेबल नहीं है तो वो बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होगी, और रिएक्ट करके वो खुद को स्टेबल बनाने की कोशिश करेगी, यानी कि केमिकल रिएक्शन करेगी वो। उसके बाद एक कारण ये भी है कि हाइड्रोजन क्या है, हाईली फ्लेमेबल है और एक्सप्लोजिव है, यानी कि इसके अंदर आग पकड़ने के चांसेस रहते हैं हाइड्रोजन के, जो कि बच्चों के लिए इसको अनसेफ बनाती है भाई। तो इसीलिए जो है हम लोग हीलियम गैस यूज़ करते हैं गुब्बारों के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द मोस्ट रिएक्टिव अमंग द हैलोजेंसिस। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, लेकिन आप लोगों को, अगर आपका साइंस का बैकग्राउंड नहीं है तो आपको नहीं पता लगेगा, लेकिन मैं फिर भी ट्राई करूँगा कि आपको अच्छे से समझा पाऊँ। क्योंकि जब भी हम बात करते हैं केमिस्ट्री के अंदर पीरियोडिक टेबल की, तो इसके अंदर आप देख पाएंगे कि 1 2 3 4 5, यानी कि 7 तो इसके अंदर जो है पीरियड होते हैं और 18 जो है ग्रुप होते हैं। अगर मैं बात करूँ 70वें ग्रुप की, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने हाईलाइट किया इस चीज़ को, उसके अंदर जो एलिमेंट होते हैं इस ग्रुप को क्या बोलते हैं, पूरे को हेलोजन फैमिली बोलते हैं भाई। इसके अंदर फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमाइड, आयोडाइड सॉरी, तो इन सब तरह के जो है कंपाउंड एलिमेंट जो है इसके अंदर हैं। तो इन सब में से सबसे ज़्यादा रिएक्टिव कौन सा है, तो इन सब में जो रिएक्टिव है वो है फ्लोरीन। जो दूसरी बात ये है कि ये जो ग्रुप है ये सारा ही क्या है, हाईली रिएक्टिव है और हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव है। हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव का मतलब क्या है कि जब कोई भी एटम जो है किसी दूसरे एटम से इलेक्ट्रॉन जो है गेन कर लेता है तो उसके ऊपर इलेक्ट्रोनेगेटिव चार्ज आ जाता है, और जो छोड़ता है इलेक्ट्रॉन उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। क्योंकि बेसिकली होता क्या है, नंबर ऑफ प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन बराबर होते हैं, प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज है, इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज है। अगर किसी के पास पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा होगा तो उस एलिमेंट पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, यानी कि मान लो इसने इलेक्ट्रॉन लूज़ कर दिया तो पॉजिटिव चार्ज, प्रोटॉन तो नहीं लूज़ हुआ ना, तो प्रोटॉन का चार्ज जो है एटम वो ले लेता है तो उसका पॉजिटिव चार्ज हो जाएगा। लेकिन ये लोग क्या करते हैं भाई, अगर ये ग्रुप की बात करूँ मैं, ये जो है इनकी ज़्यादा प्रोबेबिलिटी रहती है कि ये इलेक्ट्रॉन जो है एक्सेप्ट करते हैं, तभी इनके ऊपर जो है इलेक्ट्रोनेगेटिव चार्ज रहता है। अब मैं बात कीजिए फ्लोरीन की बात करता हूँ, इसका एटॉमिक नंबर 9 है, यानी कि इसके अंदर 9 इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं भाई। अगर ये मैं इसका एटम बनाता हूँ, आपको कॉन्फ़िगरेशन पता ही होगा, 2 8 8 18,
यानी कि ये जो शेल होता है उसका, ये इसकी फिलिंग इस तरह से होती है। अब पहले दो शेल तो भाई, दो इलेक्ट्रॉन तो यहाँ पे आ जाएंगे। जब अगला शेल बनेगा इसका, तो इसके अंदर जो है, क्योंकि 2 + 8 10, लेकिन इसके बाद इलेक्ट्रॉन 9 ही हैं। यानी कि अगर इसको एक इलेक्ट्रॉन मिल जाएगा तो ये स्टेबल हो जाएगा। ठीक है, समझ गए आप लोग। तो अब क्या हो करेगा, इसका साइज जो है सबसे ज़्यादा छोटा है। अगर मैं इन एलिमेंट्स के बारे में बात करूँ, इसका 9 है, 17, 35, 53, लेकिन जो 9 है वो सबसे छोटा है। छोटा है तो उसका वो औरों के मुकाबले जो है ट्राई रहता है उसका कि वो ज़्यादा जल्दी जो है इलेक्ट्रॉन अपना गेन करेगा, अगर मैं इन सब के बारे में बात करूँ। तो इसीलिए जो है इन हेलोजन फैमिली के अंदर फ्लोरीन जो है सबसे ज़्यादा रिएक्टिव रहता है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आई होप आपको भाई क्लियर हो गया होगा, क्योंकि मैंने काफ़ी ज़्यादा इसको एक्सप्लेन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच गैस इज फिल्ड एट लो प्रेशर इन ए ट्यूबलाइट, कि ट्यूबलाइट के अंदर हम लोग कौन सी गैस जो है भरते हैं लो प्रेशर के अंदर। तो भाई इसके अंदर हम भरते हैं नियोन एंड मरकरी वेपर, क्योंकि जो मरकरी है वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है इसके अंदर। हालांकि हम इसके अंदर क्या कर सकते हैं कि और भी जो दूसरी गैस हैं, नोबल गैसेज हैं, लाइक आर्गन, जेनन, नियोन, क्रिप्टन, ये भी फिल कर सकते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी है वो मरकरी वेपर तो है ही भाई, क्योंकि इसी के साथ में जो है दूसरी गैस जो है ऐड की जाएगी। यहाँ पे आप लोग इसका स्ट्रक्चर भी देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीएच वैल्यू शोज द न्यूमेरिक वैल्यू ऑफ। आपको मैंने पहले बताया था कि पीएच वैल्यू क्या है भाई, बेसिकली पावर ऑफ हाइड्रोजन है, और इसका स्केल जो है 0 से 14 तक रहता है। 7 जो है इसकी न्यूट्रल वैल्यू है, और बाकी अगर मैं बात करूँ 7 से नीचे जाएगा तो एसिडिक मीडियम होगा, अदरवाइज बेसिक होगा। अब ये पूछ रहा है कि हमें पीएच वैल्यू किस चीज़ के बारे में बताती है, तो हम एक तरह से देख सकते हैं ये हमें बताती है एनालाइजिंग द नेचर ऑफ सोल्यूशन, एसिडिक और बेसिक। यानी कि जिस सोल्यूशन के बारे में हम पता करना चाहते हैं उसकी न्यूमेरिक वैल्यू बताती है, और उसी न्यूमेरिक वैल्यू से हम किसी भी जो एलिमेंट है या सोल्यूशन है उसके बारे में उसका हम कि वो एसिडिक है या बेसिक है ये नेचर पता कर पाते हैं। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद है ए सोल्यूशन टर्न्स रेड लिटमस ब्लू। आपने आई थिंक अगर मैं बात करूं क्लास 7th की, तो आपने लिटमस टेस्ट के बारे में सुना होगा, क्योंकि जब एसिड और बेस के बारे में हम लोग पढ़ते हैं तो उसमें हमने दो चीज़ें पढ़ी थी कि एसिड क्या करता है, ब्लू लिटमस पेपर को रेड में कन्वर्ट कर देता है, और बेस क्या करता है, वो रेड को ब्लू में कन्वर्ट कर देता है। इसमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन रहती है छोटे होते हैं, क्योंकि मेरे को भी बहुत कन्फ्यूजन थी कि कौन रेड को ब्लू करता है, रेड को ब्लू कौन करता है, ब्लू को रेड कौन करता है। तब इसका छोटा सा एक तरीका है, मैंने याद रख लिया था कि जो बेस है वो रेड को ब्लू करता है। ठीक है, इस बी का और इस बी का मैंने कॉम्बिनेशन बना लिया था कि स्टार्टिंग में बी है और लास्ट में बी है, दैट्स इट। अब याद रहेगा हमें हमेशा कि जो बेस है वो रेड लिटमस पेपर को ब्लू में कन्वर्ट कर देता है। ये आप यहाँ पे देख भी सकते हैं, जो बेस है वो रेड को ब्लू में कन्वर्ट कर रहा है। तो ये तो याद रखने का तरीका भाई। अब आते हैं हम क्वेश्चन पे कि ए सोल्यूशन टर्न्स रेड लिटमस ब्लू, यानी कि आर भी यहाँ पर है, बी भी यहाँ पर है, तो फर्स्ट वाला बी इजीली अपने आप हो जाएगा क्योंकि हमने ट्रिक याद की है ये। तो अब ये बी का मतलब क्या है कि बेस है, इनके सोल्यूशन की वैल्यू क्या होनी चाहिए भाई। अब हमें पता है कि 7 के बाद जो 14 तक जो भी वैल्यू जाएगी वो क्या करेगी, बेस होगा। अब हमें पता लगेगा कि बेसिक है, लेकिन 7 के बाद जो भी वैल्यू होगी वो बेसिक ही होगी, वही हमारा आंसर होगा। लेकिन यहाँ पे हम देख सकते हैं कि 7 है, 1 है और 5 है, यानी कि 7 से बड़ी कोई वैल्यू ही नहीं है। दैट मीन्स आंसर क्या होगा, नन ऑफ द अबव। तो इसमें होगा क्या, या तो 8 दिया जाएगा या 10 दिया जाएगा, लेकिन 7 से बड़ी वैल्यू दी जाएगी, लेकिन एक ही दी जाएगी, ज़्यादा नहीं दी जाएंगी, क्योंकि अगर ज़्यादा दी जाएगी तो हम फिर डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाएंगे भाई। आंसर है ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच एसिड इज कंसीडर्ड एज ए बेसिक केमिकल इन इंडस्ट्री। इनके इंडस्ट्री के अंदर बेसिक केमिकल कौन सा यूज़ किया जाता है भाई। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं सल्फ्यूरिक एसिड, जिसको कि हम H2SO4 बोलते हैं। इसका यूज़ किया जाता है बेसिकली पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री के अंदर, फर्टिलाइज़र बनाने में, डिटर्जेंट के अंदर, बैटरीज और डाइस के अंदर। तो नाम है इसका H2SO4 सल्फ्यूरिक एसिड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच ऑफ द फॉलोइंग एसिड डू नॉट कंटेन ऑक्सीजन, यानी कि इनमें से कौन ऑक्सीजन नहीं है जिसके केमिकल रिएक्शन के अंदर। अब हम करेंगे क्या, इनका अकेला नाम दिया हुआ है, हम इसकी अब केमिकल रिएक्शन देखेंगे कि इनका केमिकल फार्मूला क्या है। निट्रिक एसिड का होता है HNO3, O आ गया, दैट मीन्स ऑक्सीजन आ गई भाई। नेक्स्ट पे बढ़ते हैं, सल्फ्यूरिक एसिड H2SO4, फिर से O आ गया भाई, यानी कि ऑक्सीजन है। नेक्स्ट है हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ये एसिड ये है भाई जो हमारे ह्यूमन पेट के अंदर बनता है, स्टमक के अंदर बनता है, HCl। बायो के जब लेक्चर लूंगा डिस्कस करूंगा। तो HCl के अंदर कहीं पे भी हम लोग ऑक्सीजन नहीं देख पा रहे हैं, तो आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर सी, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। नेक्स्ट क्वेश्चन है,
कि बेकिंग सोडा क्या है। और इससे जो अगला क्वेश्चन है भाई, ये है वॉशिंग सोडा के बारे में। ये एक दूसरे से आपस में रिलेट करते हैं याद करने के तरीके से कि बेकिंग सोडा क्या है भाई। बेकिंग सोडा क्या है, सोडियम बाइकार्बोनेट है। फार्मूला इसका है NaHCO3। बेकिंग पर्पज़ में आप देख सकते हैं कि केक्स के अंदर भी यूज़ करते हैं और क्लीनिंग पर्पज़ के लिए भी यूज़ करते हैं। और अब है बात है वॉशिंग सोडा की। वॉशिंग सोडा क्या होता है भाई, सॉरी Na2CO3। हल्का सा फ़र्क है N और H का, सॉरी 2 का फ़र्क है और इधर H यूज़ होता है। लेकिन हम इसको डिफ्रेंशिएट कैसे करेंगे, हम इसको इस तरह से डिफ्रेंशिएट करेंगे कि जो वॉशिंग सोडा है वो सोडियम कार्बोनेट है और जो बेकिंग सोडा है वो बाइकार्बोनेट है। सिर्फ यही फ़र्क है। लेकिन हम अब डिफ्रेंशिएट कैसे करेंगे, हम इस तरह से करेंगे कि जो कार्बोनेट का वर्ड आगे यूज़ होता है भाई कार, तो उससे हम क्या करेंगे, हम कार की वॉशिंग करेंगे। यानी कि सिर्फ याद रखने के लिए ट्रिक है एक, कि कार है जिसकी हम वॉशिंग कर रहे हैं। मतलब क्या हो गया इसका, कि वॉशिंग सोडा है अगर बारे में पूछा गया है तो उसके आगे भाई सोडियम के बाद पहले कार्बोनेट आएगा, बाई नहीं आएगा। इस तरह से हम इसको ईजिली डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। और ये भी ट्रिक है कि हल्का सा फार्मूले में क्या ही चेंज है, उसमें H है इसमें 2 है। केमिकल फार्मूले में ये देखेंगे कि अगर हमारे पास कार है तो हमारे पास एक कार नहीं है भाई, हमारे पास 2 कार हैं, तो वो 2 इसमें ऐड हो जाएगा। आई होप आपको ये भी क्लियर होगा भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अगर हम ओशियन की बात करें तो उसके अंदर कौन सा साल्ट जो है वो प्रीडोमिनेंट है, यानी कि ज़्यादा मात्रा के अंदर है, अबंडेंट है। तो ये मिलेगा भाई आपको टेबल सॉल्ट, जिसको कि हम लोग NaCl बोलते हैं, यानी कि सोडियम क्लोराइड बोलते हैं। और बेसिकली इसकी pH वैल्यू क्या होती है, ये होती है 7, क्योंकि न्यूट्रल होता है। क्योंकि ये बनता किससे है, स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस के मिक्सचर से बनता है, उनकी रिएक्शन से बनता है, ताकि वो न्यूट्रल साल्ट बनता है जिसकी वैल्यू जो है 7 रहती है। ओशन के अंदर हम लोग मैग्नीशियम सल्फेट कैल्शियम भी देखेंगे, लेकिन अगर मैं प्री डोमिनेंट यानी ज़्यादा मात्रा में देख पाऊँ तो वो मेरे को सोडियम क्लोराइड ही दिखेगा, ऑप्शन नंबर बी। तो ये था भी आज का हमारा सेशन। अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें भाई, और अच्छा ना लगे तो डिसलाइक भी करें भाई, और मुझे बताएं भी कि आपको क्या चेंजेस चाहिए। और अगर आप किसी स्टडी ग्रुप में हैं तो वहाँ पे शेयर भी कर सकते हैं, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको देख पाएँ और ज़्यादा से ज़्यादा अपनी नॉलेज गेन कर पाएँ। तो चलिए जल्द मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।